हेलो फ्रेंड, नमस्कार। वेलकम टू रिमासी चैनल। आज मुझे को देखी काढ़ार रेसिपी। जब आमको साधारणतः ठंडा होता है मेडिसिन खाଇବା द्वारा आम ठंडा भल हो जाए कि कफ आमर टे अधिक दिन रही जाए। तो ये काढ़ा पीवा द्वारा आपंकर 2 ରୁ 3 दिन मध्य केमती कफ दूर होगा से देखा। मुझे गोलमरीच गुंड 4 ରୁ 5टा लवंग, तेजपत्र, दालचीनी, हाफ टेबल स्पून लुण, 8 ରୁ 10 टी तुलसी पत्र, किछि अदा छेचा। हमें गोटे पात्र में पानी नेबा। गोटे ग्लास पानी नहीं मु अदा छेचा पकई नेबी, तेजपत्र पकई नेबी। ताको हमें फुटिया 5 मिनिट देबा। एबे हमर 5 मिनिट हो जाइए। देखंतु पानी भल भाव में फुटी आसलानी। से हमें हाफ टेबल स्पून चाहपत्ती पकई नेबा। तापर लवंग, दालचीनी, तेजपत्र, गोलमरीच गुंड पकई नेबे। तापर हाफ टेबल स्पून लुण पकई सारा पर आपण 10 ରୁ 12 मिनिट फुटिया देबे। एबे देखंतु 10 ରୁ 12 मिनिट हमर हो जाइए। काढ़ा पूरा फुटी आसलानी। एबे हम ताको गोटे ग्लास को छाणी नबा। एबे देखंतु काढ़ा हमर पूरा रेडी हो जाइए। काढ़ा पीवा द्वारा आपनकर ठंडा कफ दूर हो जिवो। एहाको आपन नख उषुम दिन को 2 थर ही पी परिबे। जदि आपण मानक मो वीडियो भल लागुताय ताले मो वीडियो को लाइक शेयर कर दियंतु। मो चैनल को सब्सक्राइब कर दियंतु। सब्सक्राइब कला परे बेल आइकन को प्रेस करिया पे बिल्कुल भी भूलंतु।